दोस्तों, ये मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया है लैपटॉप क्लीनिंग ब्रश है। काफ़ी अच्छा ब्रश है, मल्टीपर्पज़ ब्रश है। इससे आप लैपटॉप क्लीन कर सकते हैं। जो बहुत ही अच्छा है, लैपटॉप और कीबोर्ड हर एरिया में क्लीन हो जाता है। ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा है। देखिए, सारा लैपटॉप क्लीन हो जाता है, जो भी डस्ट वगैरह पड़ा हुआ है तो। और ये आपको खुलता भी है, मल्टीपर्पज़ है। मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, ये ऐसे खुल जाएगा। ये अलग है आपका, इससे कुछ साफ़ कर सकते हैं। स्मॉल ब्रश भी है, इससे भी क्लीन कर सकते हैं। और ये भी इससे भी आप काफ़ी यूज़ कर सकते हैं कई चीज़ में। तो बहुत ही अच्छा चीज़ है और इसका MRP 100 रुपये से भी कम में अमेज़ोन में मिलता है, ताकि आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा और चीप प्रोडक्ट है, अंडर 100 रुपीज़ के अंदर।